हम निकले हुए हैं अपना बढ़िया राइड से भीमताल से हल्द्वानी की तरफ। और क्या मस्त मौसम हो रहा है, एकदम बढ़िया सा। और आपको आगे से हम चेक कराते हैं, यहाँ से सामने जबरानी पान बनने वाला हुआ है। आगे हमारे बाइक रोक के एकदम मस्त अपना साइड लगा के आपको लोकेशन चेक कराते हैं। क्या यहाँ से तगड़ा व्यू आ रहा है, ये चेक करो आप।